कहानी उस परिंदे की परवाजा समानी ओड़ा जोलेगी पेडियां समाने की परवानी वो लाबिया के पारोड़ा अपनी कतारोड़ा लग तेरे नारे के पद किरतारोड़ा नाम नीलाम रुस्वा वो सरयाम इस नगरी हराम में हुआ वो बदनाम बोले कर लो तुम हिजरत त मौत के खाट उतार है सब की ती खिर्गت अभी ही वो खुंसले से निकला था बाहर नई चांता था चोंचले नहीं दिखते बस जाहिर के काहिर के हाथों में खंजर या आम है के ताहिर के सर पे तल्वार बे नियाम हराम जो मुझ से तेरा मुख्ते बाम है परिंदे का फंदे में सब्यों से कयाम है परिंदा जो छपडे तो काम तमाम है परिंदा जो छपडे तो काम तमाम है ऐसा ही परिंदा आज मेरा उनवान है बेशरम सब पोल देता कैसा बच सुपान है शेतान के हाब भी कब से राई जिस तराब है के ऐसे ही हलात फिक है लाते इनकलाब मैं आस्रों पे जी हूँ, मैं वह वाला शखस नहीं हासिदों के कंदों पे पड़ा मेरा तक्त नहीं बदबखनी बेरुखनी मैं दबी हुई उफ नहीं अपने दफनाएं हैं ये अकल मिली वुफ नहीं मैं उस शहर से प्यारे जहां म्यूजिक हराम था मैं उस शहर में पला जहां इमा नी लाम था दर्वाजे पे थे मुले के दिल छोड़ दो ये कंजर खाना काफिर कहने वालों में मेरा अपना मामू जान था रैप के तो नाम से ये शहर अंजान था हम तब भी ते स्टेज पे मैं तब भी उन्वान था स्कूल था रवाना पड़ो सी का खुला दर्वाजा अंदर से निकला बेटा भाग गया वो अण बड़ा दा पता चला कतल कर गया भाप भाई का ए घटी ऐसी बात दी जाए दाग का तनाजा खड़े बस टॉपे सामने धुएं का बादल बॉंग की आवाज हुए शोर से कान बाद भागे कहे निकलो तुम जान बचा के घट से थोड़ी दूर हुए तीन धमाके उची मारतों के शिशे नीचे तूटे पड़े पैरों तले निकले जमी जैसे खड़े-खड़े किते जाने वाले उस दिन होगे जा पहाग मेरे शेहर ने तो मौत कभी बना दिया मजाक एक दिन लोटा स्कुल से गली जंग का मैतान बनी आमने सामने जाने वाले एक दूजे पे कंतनी पाप का था दोस बोला फागो घर के अंदर जाओ भागा अंदर खिड़की मैं खड़ा हुआ नंगे पाओ गोलियां चली लगतार दस मिनट ठाक था बच्चे को लग गई जो सिर्फ साथ साल का साथ साल उमर उनों गोलियां चीरें जिसम भागी दोनों पार्टी से सर बे आगया गदल मैं खिड़की से देख रहा था सीधा उसकी लाश को फून था जमीन पे निगा आसमा को फरिष्टे थे चुप अजराईल खड़ा रो रहा गदार कहो मैं सब के पोल खोल रहा घर में बदमाशों ने चला दी थी गोलिया उनकी पुष्पनाही मैं बिलोर जैसे चूदिया आज भी मैं सिंदा ये मौज़े से कम नहीं मैं आज भी उस शेहर में हमत ने तोड़ा दम नहीं